رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ غزوہ بدر کا دن تو مستثنا ہے، اس کو چھوڑ کر کوئی دن عرفہ کے دن کے علاوہ ایسا نہیں جس میں شیطان بہت ذلیل ہو رہا ہو، بہت راندہ پھر رہا ہو، بہت حقیر ہو رہا ہو، بہت زیادہ غصے میں بھر رہا ہو، اور یہ سب کچھ اس وجہ سے کہ عرفہ کے دن میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا کثرت سے نازل ہونا، بندوں کے بڑے بڑے گناہوں کا معاف ہونا دیکھتا ہے۔ فائدہ، شیطان کو اس دن میں جتنا بھی غصہ ہو، جتنا بھی اس پر رنج و ملال کا اثر ہو، جتنا بھی وہ پریشان حال ہو، قرین قیاس ہے، کیونکہ اس کی عمر بھر کی محنت کے بڑی مشقتوں اور محنتوں سے اس نے لوگوں سے گناہ کرائے، وہ آج ایک رحمت کے جھونکے میں سب صاف ہو گئے۔ اس پر جتنا بھی اس کو غصہ اور رنج ہو وہ ظاہر ہے۔ ایک حدیث پاک میں آیا ہے کہ شیطان اپنے شریر لشکر کو اس پر مامور کرتا ہے کہ وہ حاجیوں کے راستے میں بیٹھ کر ان کو راستے سے بے راہ کریں۔ صوفیہ میں سے ایک صاحب کشف کا قصہ امام غزالی علیہ الرحمہ نے لکھا ہے کہ ان کو عرفہ کے دن شیطان نظر آیا کہ بہت ہی کمزور ہو رہا ہے، چہرہ زرد پڑا ہے، آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، کمر سے سیدھا کھڑا نہیں ہوا جاتا، وہ جھک رہی ہے۔ ان بزرگ نے اسے دریافت فرمایا کہ تو کیوں رو رہا ہے؟ اس نے کہا کہ مجھے یہ چیز رلا رہی ہے کہ حاجی لوگ بلا کسی دنیاوی غرض، تجارت وغیرہ کے اس کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے، مجھے یہ ڈر اور رنج ہے کہ وہ پاک ذات ان لوگوں کو نامراد نہیں رکھے گی، اس غم میں رو رہا ہوں۔ وہ فرماتے ہیں، پھر میں نے اس سے پوچھا کہ تو دبلا کیوں ہو گیا؟ اس نے کہا کہ گھوڑوں کی آواز سے جو ہر وقت اللہ تعالیٰ کے راستوں میں پھرتے رہتے ہیں، کاش یہ سواریاں میرے راستے میں پھرتیں تو مجھے کیسی اچھی لگتیں۔ انہوں نے فرمایا کہ تیرا رنگ ایسا زرد کیوں پڑ گیا؟ اس نے کہا کہ لوگ ایک دوسرے کو نیکیوں پر آمادہ کرتے ہیں، اس کام میں ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، اگر یہ آپس کی امداد و اعانت گناہوں کے کرنے میں ہوتی تو میرے لیے کس قدر مسرت کا سبب ہوتی۔ تو انہوں نے فرمایا کہ تیری کمر کیوں جھک گئی؟ اس نے کہا کہ بندہ ہر وقت یہ کہتا ہے کہ یا اللہ خاتمہ بالخیر عطا کر، ایسا شخص جس کو اپنے خاتمے کا ہر وقت فکر رہے، کب اپنے کسی نیک عمل پر گھمنڈ کرے گا؟ حضرت ابن شماسہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کے پاس حاضر ہوئے، ان کا آخری وقت تھا، انتقال ہو رہا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس وقت بہت دیر تک روتے رہے، اس کے بعد اپنے اسلام لانے کا قصہ سنایا اور فرمانے لگے کہ جب اللہ جل شانہ نے میرے دل میں اسلام لانے کا جذبہ پیدا کر دیا تو میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور حاضر ہو کر عرض کیا کہ بیعت کے لیے ہاتھ دے دیجئے،
मैं मुसलमान होता हूँ। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक फैलाया तो मैंने अपना हाथ खींच लिया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये क्या? मैंने अर्ज किया कि हुजूर, मैं पहले एक शर्त करना चाहता हूँ और वो ये है कि अल्लाह जल्ला शानुहू मेरे पिछले गुनाह मुआफ कर दे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आम्र, तुझे ये बात मालूम नहीं कि इस्लाम उन सब गुनाहों को खत्म कर देता है जो कुफ्र की हालत में किए गए हों, और हिजरत उन सब लफ्जिशों को खत्म कर देती है जो हिजरत से पहले की हों, और हज उन सब कसूरों का खातिमा कर देता है जो हज से पहले करे किए हों। फायदा, इस हदीस पाक में इस चीज से कता नजर के गुनाह सगीरा मुराद हैं या कबीरा, जैसा कि सबसे पहली हदीस पाक में गुजर चुका है, ये अमर काबिल लिहाज हैं कि एक किसी का हक होता है और एक उसका गुनाह। हज वगैरह से गुनाह तो मुआफ होते हैं मगर हुकूक मुआफ नहीं होते। मसलन किसी शख्स का माल ले लिया, उसमें एक तो वो माल है जो लिया है, दूसरे उस चोरी का गुनाह है। गुनाह के मुआफ होने का ये मतलब नहीं कि जिसका माल चुराया है वो भी वापस करना न पड़ेगा, उसका वापस करना तो ज़रूरी है, अलबत्ता उस चोरी करने का जो गुनाह हुआ वो मुआफ हो सकता है। दुर्गाने मोहतरम, इस्लाम में इबादात की तीन किस्में हैं। नंबर एक जानी इबादत, नंबर दो माली इबादत, और नंबर तीन जान और माल दोनों का मुरक्कब, यानी ऐसी इबादत के जिसमें जान भी लगती है और माल भी लगता है। जानी इबादत के जिसमें सिर्फ जान लगती है माल नहीं लगता वो नमाज है। नमाज के अंदर क्या लगता है? जान लगता है, जान लगती है, माल नहीं लगता, ये जानी इबादत है। रोजा क्या लगता है? हाँ, और मसीहुल उम्मत हजरत मौलाना मसीहुल्लाह खान साहिब रहमतुल्लाही अलैह तो फरमाते थे कि इस्लाम में अगर कोई सबसे आसान इबादत है तो वो रोजा है। वो क्या फरमाते थे कि सबसे आसान अगर कोई इबादत है, यानी जो फर्ज है जिसका करना जरूरी, वो इबादत कि जो इबादत अल्लाह ताला ने कंपलसरी कर दी है, फर्ज कर दी है, जरूरी करार दी है, उसमें सबसे सहल और सबसे आसान अगर कोई इबादत है तो वो रोजा है। दलील क्या? तो हजरत दलील देते थे, खुलासा और मफहूम यह है, नमाज कुछ करने का नाम है। नमाज किसका नाम है? कुछ करने का नाम है। नमाज में कुछ करना पड़ता है, बहुत कुछ करना पड़ता है, लेकिन रोजा करने का नहीं बल्कि तर्क करने का नाम है। है रोजा करने का नहीं बल्कि छोड़ने का नाम है, तर्क करने का नाम है। कैसे? रोजे में क्या काम नहीं करने होते? तीन काम नहीं करना है, यही लिखा होता है ना कि नहीं करना है। नमाज में तो क्या हाथ बांधने हैं, सजदे की जगह देखना है,
किरात करनी है, तस्बीहात पढ़नी है, सलाम फेरना है, कौल बांधना है, वुजू करना है, तो करना करना हनीफ आया ना, हाँ ये करने का नाम है। और अब आप रोजे में बोलिए मेरे साथ जावेद भाई के, रोजे में खाना छोड़ देना है। नहीं खाना बोलेंगे तो फिर खाना खराब हो जाए है, हाँ इसलिए आप यही बोले, छोड़ना बोले आप, है ना। हाँ जैसे मैंने ये करना और करनी आपको बुलवाया तो खाना छोड़ना है, पीना छोड़ना है, और एक खास ताल्लुक निकाह की वजह से शरीयत जिसकी इजाजत देती है उसे भी छोड़ना है। तो करना आया कि छोड़ना आया, छोड़ना आया ना, छोड़ना है, कुछ करना नहीं है, बस छोड़ना है। अब आप मुझे बताइए करना आसान है या छोड़ना आसान है? जज़ाकअल्लाह, वरना सादुल्ला साहिब होते तो उल्टा ही बोलते। अच्छा है कि नहीं आज? तो क्या है, छोड़ना है। तो फरमाया कि बहुत आसान इबादत है, बस इसमें छोड़ देना है। और छोड़ना भी आसान इसलिए कि छोड़ने से पहले टंकी फुल कर लेते हैं सहरी में। हाँ हजरत फरमाते थे कि उस जहन्नम का दरवाजा तो बंद हो जाता है लेकिन इस जहन्नम का दरवाजा नहीं बंद होता, वो बंद होने से पहले फुल भर लिया जाता है, फुल कर लिया जाता है। जैसे ऊंट कहते हैं कि कई दिन तक रण के अंदर है, मैदान के अंदर, जंगलात के अंदर बगैर खाए पिए भी वो चल सकता है। क्यों? वो हाँ पहले से क्या कर लेता है, अरे वो मुझे वर्ड याद नहीं आ रहा है, स्टोक कर लेता है। हाँ है, वो पहले से जो है वो स्टोक कर लेता है। तो इसी तरह हमारा भी जो है वो यही हाल है, हैं कि शहरी के अंदर, इसमें मैं भी दाखिल हूं, हैं हाँ, कि पहले से इतना जो है वो फुल कर लेते हैं। और पीना वो भी फुल, बहुत से लोग, बल्कि हमें तो माँ बाप सिखाते थे बचपन में, रोजे फर्ज नहीं थे तो जबरदस्ती हम करते थे माँ बाप से कि हमको उठाना है, और अगर नहीं उठाया तो सुबह उठ के पूरा घर सर पे उठा लेते थे, हैं अरिफ भाई, हाँ पूरा घर जो है वो सर पे उठा लेते थे। तो अब माँ बाप को उठाना पड़ता था, अब उठते नहीं थे तो वो उचक कर वहीं खुंचे के पास लाकर बिठा देते थे, खांचे के पास, कि अब खाओ। और बाज माँ बाप जो है वो खिलाते भी थे, जाके फिर सो गया तो उठाते थे कि अब 5 मिनट बाकी से, हम कहे कि 2 मिनट बाकी से, तो क्या पिलाते थे, है ना। हाँ वो आदत पड़ी हुई है तो आज भी कायम है। आज भी हम लोग अखीरी काम क्या करते हैं, डॉक्टर साहब यही करते हैं, हाँ कि वो पानी पीते हैं, तो खाना भी खा लिया पानी भी पी लिया, वो पहले से वो वक्त आए उससे पहले पहले। तो खैर बहरहाल अब छोड़ना जो है वो आसान है। तो एक जानी इबादत, एक माली इबादत, वो क्या है, जकात। जकात ये खालिस माली इबादत है। हाँ ये बात है कि कमाने के लिए जान खपानी पड़ती है, वैसे बाज लोगों की दस्तखत बड़ी मजबूत है कि जान खपानी नहीं पड़ती। ये मेरा अल्फाज नहीं, ये मेरा जुमला नहीं, हजरत मौलाना अबरार अहमद साहिब दुल्हवी रहमतुल्लाह अलैह सुनाते थे। उस वक्त तो दस्तखत बड़ी कीमती थी, हाँ, और उसका बड़ा वजन था, हैं? अब तो कम हो गया, लेकिन उस वक्त तो हजरत फरमाते थे कि एक बाप ने इंडिया से बेटा भेजा यूके और पूछा कि दिकरा हूं करे, थे कि कई नहीं एम के बाजी, एम के दस्तखत कर तो छू, एम के साइन कर तो छू, एम के जो काम नहीं मिले मल्लू, थे कि दस्तखत हूं, कहते हम अभी पैया मले, तो दिकरा खूब दस्तखत कर, हरिफ भाई, तो कहने लगे कि खूब दस्तखत जो है कीजिए। और फिर आगे फरमाया था ना, इतने तो मैं पढ़ा भी लिखा मैंने मोटो करेगा, तो बहरहाल कुछ की नहीं भी लगती जान, लेकिन जकात बहरहाल खालिस माली इबादत। और हज,
इसमें जान भी लगती है और माल भी। और अब तो इतना माल लगता है कि दे तो कुछ रहता ही नहीं है। 12,000 पाउंड है इस साल हज की, और उससे कम जो है वो 10,000 है। अब आने वाली हमारी नस्ल बिचारी क्या करेगी, कितना महंगा हज होता जा रहा है। 12,000 पाउंड एक आदमी का। तो बहरहाल हज इसमें जान भी लगती है और माल भी लगता है। इसी तरह एक इबादत है कुर्बानी, उसी का आज तस्किरा करना इंशाअल्लाह। कुर्बानी के अंदर क्या लगता है, हमारा तो सिर्फ माल लगता है, लेकिन शरीयत ये चाहती है कंपलसरी नहीं है। हाँ, कंपलसरी होता तो हमारे लिए मुश्किल भी हो जाता अशरफ भाई, लेकिन शरीयत ये चाहती, एक चाहत होती है। जैसे हुजूर ने फरमाया हदीस पाक में, एक बात ऐसे याद आ गई, मफहूम है कि मैं ये चाहता हूं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं ये चाहता हूं कि सूरह यासीन शरीफ हर मुसलमान के दिल में महफूज हो। ये हुजूर की चाहत, कंपलसरी तो नहीं किया, जरूरी तो नहीं किया, लेकिन जिससे इश्क और मोहब्बत हो तो इशारा ही। जावेद भाई बहुत जल्दी बोले, तजर्बा बोलता है। तो बहरहाल क्या है कि हुजूर ने फरमाया कि मेरी चाहत यह है कि हर मुसलमान के सीने में, दिल में सूरह यासीन शरीफ महफूज हो। दिल में महफूज हो का मतलब आप समझ गए, देख के पढ़ना नहीं बल्कि क्या हो, हिफ्ज हो, जुबानी याद हो कि हर मुसलमान को सूरह यासीन शरीफ क्या हो, जुबानी याद हो। तो अगर आप लोगों को याद है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर याद नहीं है तो याद करो, और याद की थी कच्ची पक्की है तो क्या कर लो, पक्की कर लो उसको। हैं, हाँ, कि यासीन शरीफ वैसे भी कुरान का दिल है, तो इसलिए हुजूर ने फरमाया कि हर मुसलमान के दिल में पूरी यासीन शरीफ क्या हो, महफूज हो, जुबानी हो। और देखिए, याद करने के बाद याद रखने का तरीका क्या है, रोजाना पढ़ते रहो, चंद दिन मैं और आप उसको पढ़ते रहेंगे जुबानी, तो वो क्या हो जाएगी, खूब पुख्ता याद हो जाएगी। मैं जब हाफिज हुआ तो उस्ताद मुकर्रम ने जो नसीहतें की थी उसमें एक नसीहत ये थी कि बेटा, जब तुम पर नमाज फर्ज हो जाए, क्योंकि मैं हाफिज हुआ उस वक्त 12 साल का था, तो उस साल तो मैं तरावी नहीं पढ़ा सकता था, तो फरमाया कि जब तुम पे नमाज फर्ज हो जाए और तुम तरावी पढ़ा सको तो फिर तरावी पढ़ाने को छोड़ियो मत। क्यों? कि इसकी वजह से कुरान करीम क्या रहेगा, याद रहेगा, पुख्ता रहेगा, ताज़ा रहेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह कई साल तक हाफिज होने के बाद जो है वो पढ़ाई, और अब नहीं पढ़ाता तो घर में जो पारा हाफिज साहिबान पूरा, हमारी मस्जिद में 27 को ख़त्म हो तो 27, 29 को तो 29, जितना पढ़ा जाता है उतना घर सुना कर आता, वो पूरा अल्हम्दुलिल्लाह मैं सुनाता हूँ। तो अब मुसल्ले पे तो नहीं सुनाता, लेकिन घर में जो है वो सुनाता हूँ मैं। और अल्हम्दुलिल्लाह कोविड की वजह से, चले इससे नुकसान भी हुआ लेकिन फवाइद भी है, तो कोविड की वजह से पूरा कुरान करीम घर में 20 रकत सुनाने का मौका मिला, और अल्हम्दुलिल्लाह पूरा कुरान करीम जो है वो सुनाया। अब आप कहेंगे कि मौल साहब पछाड़ी भूल करवा वालों हैं, हाँ ये सवाल पैदा हो तो आपको पहले ही बता दूं मैं, है नूरानी भाई, कि भाई पीछे कौन था, सामे नहीं, वो इब्राहिम उस वक्त तो हाफिज नहीं था, वो तो अभी हुआ, तो सामे कौन पीछे। तो याद रखो, उलमा ने लिखा एक मसला,
औरत महरम है। तरावी तो मर्द ही सुनाएगा, बच्चा ही सुनाएगा, लेकिन औरत अगर हाफिजा है और महरम है, कौन सी औरत महरम? वालिदा महरम है, बेटी महरम है, बहन महरम है, बीवी महरम है। तो बीवी से तो शादी हो चुकी हमारी, वो महरम है, और दूसरी जो औरतें मैंने नाम गिनवाई वो महरम किसको कहते हैं? जिससे निकाह न हो। नफिल हाल नफिल माल, दो जुमले लिखे उलमा ने कि ना फिलहाल नफिल माल। फिलहाल का मतलब तो आप समझ गए कि अभी भी निकाह नहीं हो सकता। क्यों निकाह नहीं हो सकता? अभी एक औरत है, चचा की लड़की है, फूफी की लड़की है, शादीशुदा है, तो वो हमारे लिए महरम नहीं है। ठीक है, अभी तो निकाह नहीं हो सकता, क्यों? इसलिए कि किसी के निकाह में है वो। लेकिन अगर जब वो उसके निकाह में नहीं रहेगी, या तो तलाक हो गई अल्लाह बचाए, या एक इंतकाल हो गया, तो फिल माल यानी मुस्तकबिल, फ्यूचर के अंदर उसके साथ निकाह हो सकता है। इसलिए दो शर्त कि न फिलहाल निकाह न फिल माल, तो वो क्या है? असल में प्रॉब्लम ये है कि हमने सुन तो रखे महरम गैर महरम, लेकिन हाफिज साहिबान को मुशाबियत लगती, हमको भी लगती कि सालू महरम बोलो कि गैर महरम बोलो है, तो ते याद नहीं दिए थे। तो बहरहाल ये मसला याद रखो, हम लोग ये समझते हैं जैसे औरत दो बात, दो चीज अलग अलग है। औरत अगर नमाज में दाखिल है, नमाज के अंदर हिस्सा है वो, और इमाम साहिब को कोई गलती वाकई हो गई, सहव हो गया इमाम साहिब को, मर्द तो जुबान से लुकमा देगा, लेकिन औरत क्या करेगी? हाँ, इस तरह। तो अब ये समझना है, यहां मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है कि औरत तो बोल नहीं सकती नमाज में, लुकमा जुबान से नहीं दे सकती। अब आप कहेंगे कि एकदम पीछे है और यूं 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 किया, इमाम साहब को कहां सुनाया जाएगा? तो अरे भाई तीना पहला मर्दोनी और मर्दोनी सफ तो आए ना, तो तने मर्द बनाओ लोगों को ढांकड़ी ने यूज करनी है, तो भाई वो पीछे से तो तू बोल, सिर्फ इतना ही बोलना है। क्या बोलना है? इमाम को लुकमा देना हो तो क्या बोलना है? हाँ सुभान अल्लाह, तो बोल। इतना मर्द को समझना है कि यहां से यहां तक आवाज नहीं आएगी तो मर्द तो होगा ना, या औरत पीछे है तो वो अगले वाली औरत उसको देख के करेगी, और इस तरह से जो है वो मैसेज पहुंचेगा। लेकिन महरम मर्द हो नमाज पढ़ाने वाला, और पीछे सब महरम खड़े हैं, गैर महरम नहीं है, जैसे घर में मैं तरावी की मिसाल दे रहा हूं कि घर के अफराद पढ़ रहे हैं, सब महरम है, जितने मर्द है जितनी औरत है सब आपस में महरम है, जैसे मैं मेरा बेटा मेरी बेटियां घरवाली, तो ये सब हम आपस में महरम है। अब औरत लुकमा देना चाहे, तरावी पढ़ाने वाला लुकमा उसको लग जाए, सहव लग जाए, सहव हो जाए, तो औरत जोर से लुकमा दे सकती है। फर्क समझना, लेकिन कहां? जबकि सारे लोग कौन से हो वहां पर? महरम हो, और गैर महरम हो तो फिर यही मसला है, क्योंकि औरत की आवाज भी क्या है? औरत है। औरत की आवाज भी क्या है? औरत है। औरत का क्या माना? पर्दा। औरत का माना पर्दा, तो औरत की आवाज भी औरत है इस्लाम में, बिला जरूरत जो है हाँ वो बातचीत नहीं करेगी, जरूरत के वक्त जाइए गैर महरम से, तो खैर उस वक्त वो लुकमा दे सकती है। ये तो जब औरत महरम हाफिजा पीछे खड़ी हो तो वो हाफिज साहिब को लुकमा देगी, लेकिन औरत खड़ी है पीछे और मर्द भी अगर खड़े हैं महरम लेकिन कोई हाफिज ही नहीं है, तो अब वो हाफिज साहिब क्या करे? पढ़ता रहे, जहां उसको ऐसा लगे कि भाई कुछ
गड़बड़ है, गलती, वो आम तौर पे पता चल जाए, हाफिज साहिब को पूछो वो पता चल जाता है, जो हाफिज है ना वो जानते हैं, उनको पता चल जाता है कि मेरे पढ़ने में क्या हुआ है, कुछ इधर उधर जो है वो हो गया, उसको आम तौर से वो हाफिज साहिब को पता चल ही जाता है। तो भाई सलाम फेरने के बाद क्या करे, कुरान शरीफ में देख ले और अगली रकत में क्या कर ले, दोहरा ले। अब आप कहेंगे कि 20वीं रकत में ऐसा हुआ तो क्या मस्जिद में नहीं होता ऐसा? उसका जवाब ये है, मस्जिद में नहीं होता, होता है। और उस हिस्से को कब पढ़ा जाता है? दूसरे दिन जो है पढ़ा जाता है। अब कोई अकल का बुद्धू ये कहे कि आखिरी दिन हुआ तो बाबा वो तो सबको याद है, हैं कुलोज रब्बी नास, उसमें कौन गलती करेगा, और अगर करेगा भी तो उसको पता चल जाएगा। अब आप कहे कि भाई दूसरी रकत में खड़ा हुआ और कम से कम 3 आयत तो जो है वो पढ़नी है छोटी, और वो उतना पढ़ नहीं सका और सर्व लग गया, गाड़ी आगे नहीं जा रही है, तो कहीं से भी पढ़ ले। मिसाल के तौर पर 24वां पारा पढ़ रहा था दूसरी रकत के अंदर, अब आगे गाड़ी चल ही नहीं रहे, वो पढ़ जो है वो नहीं पा रहा है, तो शुरू कर दे अलम नशरा, शुरू कर दे वत्तीनी वज़ैतून, शुरू कर दे अलम तरा, और फिर उसके बाद रकत को पूरी करे, और पूरी करने के बाद क्या करे, देख ले उसके अंदर। तो बहरहाल ये इजाजत दी है फुकाहा ने, लेकिन अच्छा खासा याद हो। ऐसा नहीं कि आप ये मसला सुनकर जिसको याद नहीं है वो तो हर 2 रकत में मत मारेगा, समझ आया? हाँ, इसलिए इतना भी याद रखियो कि जिसको अपने ऊपर क्या हो, कॉन्फिडेंस हो, जिसको कुरान करीम माशाल्लाह पुख्ता याद हो, फिर कहीं जो है मुशाबियत लग जाए, गलती जो है वो लग जाए तो वो अलग बात है, लेकिन है ही जिसको कच्चा, तो फिर उसको बोलो कि बच्चा हैं तुम क्या करो कि सुनाओ अलम तरह से, या यासीन शरीफ जो याद है वही जो है वो तुम पढ़ते रहो, खामखा जो है इसकी हिम्मत ना करो। बहरहाल तो मैं आपको ये बता रहा था कि इबादत क्या है, कुर्बानी इसके अंदर जरूरी तो करार नहीं दिया, लेकिन इसको चाहा गया है कि कुर्बानी का जानवर पहले से खरीद कर रखो। क्या करो, चंद हफ्तों पहले, चंद महीनों पहले खरीद कर रखो और उससे खूब लाड लड़ाओ, खूब प्यार करो उससे, कुर्बानी के जानवर से, इसलिए कि इसकी इबादत ये हमारे लिए जरिए इबादत बनने वाला है। खूब लाड लड़ाओ, खूब प्यार करो, इतना प्यार करो, इतने लाड लड़ाओ, इतना उसे खिलाओ पिलाओ, इतना उसके साथ वक्त खर्च करो कि जब तुम बकरीद के दिन उसके गले पर छुरी फेरो तो यूं महसूस हो कि तुमने अपने दिल पे छुरी फेरी। और हमारे बुजुर्ग ऐसा करते थे, शेखुल हिंद हजरत मौलाना महमूद हसन देवबंदी अलैहि रहमा, उनके हालात में लिखा है, जिनको हजरत थानवी शेखुल अरब वल आजम कहते थे। 25 हो गई, 5 मिनट और। तो शेखुल अरब वल आजम जिनको कहते थे, उनके हालात में लिखा है कि बकरा खरीदा था। अब तो हालात ऐसे हैं कि अल्फाज भी ऐसे इस्तेमाल करने पड़े, छोटी काफ वाला बकरा नहीं बल्कि ये कौन सा फारूक भाई, बड़ी काफ वाला बकरा, क्या माना? हाँ, जिन्हें आपने खाई। तो बहरहाल जो है वो बकरा था। हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह ने उसको पाला पोसा, बड़ा किया, अपने हाथ से चारा खिलाया। मैंने भी अपनी फैमिली में भी बाज़ अफराद को और गांव में भी इस्माइल चचा देखा है कि ऐसा करते थे पहले, अब तो वहां भी सब ऐसा ही हो गया है, बाकी पहले ये चीज थी। हाँ, इसलिए हम मोहब्बत करते थे जानवरों से तो हुकूमत की तरफ से भी आँच नहीं आती थी, आप जिस तरह और जो कुर्बान करना चाहते थे हम करते थे और लाकर उसको बांधते भी थे। अब उसकी वो अजमत, वो अहमियत दिल में नहीं रही तो अल्लाह ने कहा कि तुम मेरे अंदर अहमियत नहीं है तो देखो अब तुम भी क्या होता है।
अल्लाह आफियत का मामला कर। अब देखिए हम तरस गए खाने को वहां, इसलिए कि बकरे में तो कितना गोश्त आएगा, एक तो महंगा आता है और गोश्त कम पड़ता है, और हमारे घर में फ्रिज बड़ा होता है। अब आप समझ गए क्या कहना चाहता हैं? हाँ, वो एक लतीफा लिखा है फारूक भाई के, एक साहिब का इंतकाल हुआ, लतीफा है। हाँ, अब वो हदीस में आया है, घर से उस पर कलाम किया है कि ये जानवर पुल सिरात पे क्या बनेगा। हाँ, घर से उस पर कलाम है, लेकिन लतीफे के लिए आपको सुना रहा हूं। वो तो सब जो है अपने जानवर पे जा रहे थे पुल सिरात पे से, तो जिनका इंतकाल हुआ उन्होंने भी कुर्बानी की थी, उन्होंने कहा मेरा जानवर मेरे लिए क्यों सवारी नहीं, मैं भी जाऊं। देखिए कुछ हिस्सा तो खाया, कुछ फ्रीज में पड़ा है, है? अभी वो खर्च नहीं हुआ है इस्माइल चचा, अभी उसको खाया नहीं गया और तुम यहां आ गए, तो जब तक वो फ्रीज में से खत्म नहीं होगा तो सवारी बन के आएगा केस है। तो बहरहाल ये जो है वो बात है। अब पहले हम भैंस का गोश्त नहीं खाते थे, पाड़े का नहीं खाते थे, और हमें खुद याद है मैं तराज में पढ़ता था ना, तो तराज के अंदर पाड़े का गोश्त भी मदरसे में खिलाते थे, और तलबा इतनी नजाकत के पूछिए मत, खुदा जिनको हुस्न देता है तो नजाकत आ ही जाती है ना। तो वैसी जो है वो बात है, तो तलबा भी बड़ी जो है वो नजाकत करते थे। अच्छा, पाड़े का गोश्त हो भैंस का तो वो तलबा को पता चल जाता था, कैसे? वो अच्छा खासा लाल होता है, देखना आप, अच्छा खासा लाल होता है, और उसकी जो बोटी होती है वो भी जरा सख्त होती है उसके मुकाबले में, और कुछ बड़ी भी जो है वो होती है, वो पता चल जाता है। ठीक है, तो इनके के पाड़ा में गोश्त आज मदरसा वाला रह लो, देखे आपने नहीं खावा चाहिए। अब सब ऐसा नहीं करते थे, इधर देखो जिसका ये क्या होता था, ये भरा होता था, वो मस्ती कर रहा था, है? हाँ, चूंकि है वो भरा हुआ है तो वो मस्ती करता था कि अब नहीं खाना है, जाके वो खाता था फिर जहां खाना है वहां। लेकिन अब जिसके पास नहीं है तो मरता क्या ना करता, तो अब तो जो है वो वही जो है वो खाएगा, वो खाता था। इसी तरह हमारे बड़े लोग भी नहीं खाते थे, लेकिन अब देखिए हालात ऐसे हो गए कि वो बकरा कटता नहीं है, बकरा कटता है तो उसमें से गोश्त मिलता नहीं है, हैं? तो अब क्या हुआ, इसी बड़े ये भैंस और पाड़े को अब खरीदा जाता है, और वो भी इतना महंगा है। तो एक साहिब मुझसे पूछने लगे कि मर साहब आपने बद्दा चंदो करी ने बदा पैसा कारी ने करे तो करे कि नहीं करी सके। मैं कहा हाँ करी सके, पर एक वस्तु ना ख्याल रखू पड़े। अब मुझे वक्त का ख्याल है, अब वो क्या ख्याल करना है वो मेरा ख्याल है कि कल पे रखी है, तो इंशाल्लाह। तो बहरहाल ये तीन किस्म की इबादत है। मुझे आज आपको हफीज जालंधरी के अशार भी सुनाने थे, लेकिन बड़े मियाँ नहीं थे तो मैंने छोड़ दिया, हैं सादुल्ला साहिब। तो बहरहाल कल इंशाल्लाह आपको बड़ी अच्छी बात लिखी है, कुर्बानी का पूरा खुलासा अशार में वो शायर ने पेश कर दिया है, हफीज जालंधरी ने। और हमारे इब्राहिम भाई शेख, वो सादुल्ला साहिब को अशार बहुत पसंद है, तो कहते हैं कि सादुल्ला जालंधरी हैं। इब्राहिम भाई शेख क्या कहते थे कि सादुल्ला जालंधरी। तो बहरहाल अल्लाह तबारक व ताला ने ये कुर्बानी जो फर्ज की, तो चाहत ये है कि उसको क्या करो, मोहब्बत करो, पाल पोस कर, तो इसमें क्या लगेगा, जान भी लगेगी और माल तो लगेगा ही। और कुछ ना कर सको तो हजरत फातिमा से अल्लाह के नबी ने फरमाया, ये हमारे लिए अगर कर सको, कि जब तेरी कुर्बानी का जानवर जबह हो रहा हो फातिमा उसके पास खड़ी रहे, उससे अगला दर्जा के खुद जबह करे, खुद जबह नहीं कर सकते तो कम अज कम खड़े रहे। तो अगर आप जा सकते हो, क्या बोलते हैं, स्लॉटर हाउस, हाँ स्लॉटर हाउस जा सकते हो तो हाउस छोड़ो और स्लॉटर हाउस जाओ, हैं? और कम अज कम अपनी कुर्बानी के जानवर के पास क्या करो, इजाजत मिलती हो तो, मुझे नहीं मालूम यहां देते हैं कि नहीं, मिलती हो कुछ हो तो कम अज कम, नहीं मिलती। चले बहरहाल, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम्म व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुक। तो कुछ लोग जाते हैं ना, वो यूं जाते हैं, खाली गोश्त लेने जाते हैं।